ये कभी कोई सो रहा है, मुझे इतनी देर में हुआ था, वो इतनी देर में इकट्ठा हो भी चुका था। मैं सोचा इस बारी कैसे हो रहा है, और इस बारी बुलबुला रुकेगा नहीं, इस बारी सीधा बाहर निकलेगी, तो थोड़ा तेज़ी से करना पड़ेगा काम। क्योंकि हवा ज़्यादा होगी। साइड से भी निकल रही है। बहुत बड़ा बुलबुला बनेगा। तो इसके अंदर इसकी जो इलेक्ट्रिसिटी है वो हाइड्रोजन को गैस बनाने में यूज़ हो रही है। बाबू, सभी जो चीज़- इलेक्ट्रिसिटी असल में है ना, वो सब कुछ इलेक्ट्रॉन्स का ही खेल है। जो हम कहते हैं ये एनर्जी है, वो एनर्जी है, खाली इलेक्ट्रॉन्स का है उसमें खेल। इसमें क्या कर रखा है, एक तरफ ऐसे अरेंजमेंट करके एक तरफ इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है और एक तरफ इलेक्ट्रॉन कम है, ठीक है। अब जब हमने पानी में डाला तो इस पानी के अंदर ऐसी चीज़ें हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन कम है, वो जहाँ पे इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है वहाँ पे जैसे पहुँचे इलेक्ट्रॉन उससे वो छीन लेती हैं, ठीक है। और फिर वो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन जैसे इलेक्ट्रॉन मिला तो वो पूरा हाइड्रोजन बन गया, ठीक है। वो बनते के साथ ही अपना गैस बन के बाहर उड़ता जा रहा है। देखो कितने ज़्यादा अच्छे से बन रही है इसमें, और एकदम अगर साफ। आप लोग बोलते हो ना तो वीडियो का वो ख़त्म हो जाता है पहले, इसको स्टॉप करके दोबारा से बनाओ। पॉज किया आपने, स्टॉप